हेलो दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं आपको एक कफ सिरप के बारे में जो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, नाक से पानी, गले में हल्का हल्का दर्द हो, बहुत ज़्यादा खांसी होता हो तो आप ये कफ सिरप ले सकते हैं। कफ सिरप का नाम है जेडेक्स, जो ड्राई सिरप है। अगर आपको बलगम निकल रहा है तब ये कफ सिरप ना ले। ये सिर्फ सूखो खांसी वालों के लिए है, जो 2 मुन्ना दिन में 3 बार पीना है। इसीलिए अधिक जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।